नहीं, मुझे कोई मुश्किल नहीं आई क्योंकि मैंने सीखा भी अबाए में था और मैंने खेलना शुरू भी अबाए में। अच्छा इवेंट था और साल में ये एक ही दफ़ा होता है, तो थोड़े से ज़्यादा फ्रीक्वेंटली होना चाहिए कि लेडीज़ खेलें और अपनी गेम इम्प्रूव कर सकें और इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर गेम इम्प्रूव करेंगे तो इंटरनेशनल लेवल पे खेलेंगे फिर। वैसे तो हम रेगुलरली खेलते हैं इंडिविजुअल प्लेयर्स, लेकिन ये जब इवेंट्स होते हैं ना, जैसे इंटर क्लब टूर्नामेंट या और लेडीज़ एक्सक्लूसिव इवेंट्स, इसमें अपने स्किल को पॉलिश करने का काफ़ी अच्छा मौका मिलता है।